हेलो दोस्तों, आज आप सबको मिनी ट्रैक्टर ठीक करके दिखाएंगे दोस्तों। चलो मिनी ट्रैक्टर को ठीक करते हैं। ग्रीन कलर की लेते हैं दोस्तों। चलो इसके पीछे वाले पहिए लगाते हैं दोस्तों, बड़े वाले हैं। चलो इसको फटाक से लगाते हैं दोस्तों। देखते रहिए दोस्तों मिनी ट्रैक्टर कैसे ठीक करते हैं। चलो पीछे का दूसरा पहिया लगाते हैं। चलो ये लोग जल्दी से लगा लेते हैं बच्चों। चलो इसके आगे का पहिया लगाते हैं दोस्तों, छोटे वाले पे। चलो ये हो गया दोस्तों। चलो दूसरे पहिए लगा देते हैं। जल्दी से आप तो देखते रहिए, लाइक करिए दोस्तों वीडियो को। ये हो गया। चलो इसके ऊपर का छत लगाते हैं। ये रहा ग्रीन कलर का छत। चलो इसे लगा देते हैं। देखने में आपको अच्छा लगेगा दोस्तों मिनी ट्रैक्टर ठीक होने के बाद। देखते रहिए बच्चों। ये ट्रॉली लगाते हैं दोस्तों। चलो इसके पहिए सेट कर देते हैं। जल्दी से पहिए ठीक कर सेट करते हैं दोस्तों। चलो इसके दूसरे पहिए लगा देते हैं। चलो ट्रैक्टर में आप ट्रॉली लगाएंगे। वो पहिए खुल गया दोस्तों। चलो फिर से लगाते हैं। चलो इसे फिट करते हैं ट्रॉली को। अब इसमें लोड करेंगे। ट्रॉली में सामान लोड करते हैं दोस्तों मिनी ट्रैक्टर का। चलो पहिए लोड कर देते हैं फटाक से। चलो इसको चलाकर आपको दिखाएंगे दोस्तों।